He has innovated 3 different products which are actually from his own shop. So he's got a special mention for. हिंदी में बताओ जी सर, ये एक्चुअली एक जो अपन चाबी वाली घड़ी चलाते हैं उस पर मैंने जनरेटर रखा है, उस पर हम चाबी भर देते हैं, इसको डेवलप करके बड़ा भी बना देते हैं। मैं आपको इसको ये 30-35 साल यूज में रह चुकी घड़ी को इससे कंफर्म होता है कि इसकी लाइफ बहुत अच्छी है। और इसको जब हम बनाएंगे एक्चुअली बड़ा तो उसको गियर पूरे गियर बॉक्स में ऑयल ये गियर बॉक्स में आयल होगा तो ये आवाज़ भी नहीं होगी पूरा जब डेवलप करेंगे बड़ा। तो इसको कन्वर्ट करके हम एक्चुअली इसमें एक एग्जांपल भी है सर, किसी ने इसके बाद मैंने 2005 में ये टेक्नोलॉजी की थी, ये तो देखा था। इसके बाद क्या हुआ है कि अभी 2009-10 में किसी ने बाइक बनाई है जिसमें 10 पैडल मारने पर 50 किलोमीटर भार लेकर 60 से 70 किलोमीटर की स्पीड 20 किलोमीटर तो एक पावर जनरेटर एक ही जगह पर रखा हुआ जनरेट कर सकते हैं। जो टेक्नोलॉजी चला कौन रहा है? पैडल इसको भी हम पैडलिंग वाला बना जितनी भी चाबी बना 2 घंटे वाला 4 घंटे वाला कितनी लाइट बना दी मैकेनिकल एनर्जी जो इनपुट है और इलेक्ट्रिकल इनपुट से आउटपुट ज़्यादा है कितना, और इलेक्ट्रिकल इसलिए ऊर्जा मिल रही है तो फिर तो वो ज़्यादा तो कितनी एफिशिएंसी इसमें तो नहीं कैलकुलेट एक्चुअली इसमें तो नहीं किया, पर जितना हम बनाएंगे बड़ा होगा उस पर डिपेंड करेगा कितने गियर यूज़ की हमने चेन यूज़ की। जैसे साइकिल में एक पैडल मारते कितनी उसमें माइक्रो कंट्रोलर लगा दो, फुल स्विच मॉड्यूलेशन, He has innovated 3 such products. Actually, it's got a special mention. Another thing that he has done is it's an automatic dipper. So because of sensors, the moment two vehicles are in front, automatically. That's a good idea. And he's done everything in the ऑटोमेटिकली डिपर होगा, क्रॉस पोजिशन में आएगा। कितनी बड़ी है कंपनी आपकी? सब कुछ नहीं, कंपनी तो नहीं, हमारा अभी छोटा सा शॉप है। छोटा सा कितने एम्प्लॉई हैं? कोई एम्प्लॉई रिपेयरिंग वगैरह शॉप से कहाँ पे? जबलपुर पर। आपका कोई कार्ड है? अरे नहीं चला। So there are no direct flights from Jabalpur to Bangalore. And we've got one more thing which is for lockers. It's called, you named it Nadan Security System. Basically anybody who tries to, he's very simple thing, he's put a small switch. Anybody tries to, get into the locker or something, a phone comes to your, a call comes to your phone. So it's a sensor. डिपर इसमें वॉल्यूम से मैन्युफैक्चर कर रहे हो? नहीं सर, मैन्युफैक्चर करने के लिए एक्चुअली मैंने एनआईए को भेजा था कि वहाँ पर सपोर्ट मिलता है या आगे बढ़ाते हैं वो किसी का लाइसेंस है किसी को मैन्युफैक्चर करने के लिए? जी हाँ, वैसा भी पर पेटेंट वगैरह पेटेंट किया वो मैंने एनआईए को करवाने करके ऐसा मेरे को आइडिया था, पर अभी तक तो नहीं होता। 4 साल हो गए 2000।